ये चीज़ें 9 दिन में लीजिए। 9 दिन में बैगुन नहीं लेना बिल्कुल भी। 9 दिन में कटहल, ये 2 चीज़ तो लेने ही नहीं है। 9 दिन भूल जाना है। 25 मई से लेकर के 2 जून तक इसको 9 तपा कहते हैं। ये 9 तपा में महादेव की पूजा बड़ी प्रभावकारी होती है, हनुमान जी की पूजा बड़ी प्रभावकारी होती है। यही तो 9 दिन है जहाँ आम के रस से महादेव को पूजा जाता है। यही 9 दिन है जहाँ 9 दिन हनुमान जी पर चोला चढ़ाया जाता है। ये 9 दिन सुंदरकांड कीजिए, हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए, सूर्य भगवान